अस्सलाम वालेकुम, हैप्पी विंटर्स। तो आज हम बना रहे हैं जी खांसी और नज़ले के लिए एक बहुत आजमुदा सा टोटका है मेरा। 2 इलायची और 2 लौंग लेंगे, इलायची का मुंह खोल लेंगे और इसको डायरेक्ट फ्लेम के ऊपर इस तरह छलनी पे आपने डाल लेना, जिसके साथ हम चाय नहीं स्ट्रेन करते। उसके साथ एक स्पून लेंगे, इसको हिलाते जाएंगे ताकि बिल्कुल प्रॉपर सीड्स भी इसके जो है वो कोयला बन जाए। डायरेक्ट आग पे आपने करना, तवे के ऊपर नहीं जलाना है, ठीक है। अब एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे, थोड़ा सा कूल होने देंगे ताकि आपका हाथ ना जले। चम्मच की मदद से इसको हल्का सा पीसेंगे आप, इसकी राख बन जाएगी। हाफ टी स्पून डाल देंगे इसके अंदर शहद का, मिक्स करेंगे और चटा देंगे। बच्चा, बूढ़ा, बुजुर्ग और जवान, किसी को भी खांसी और नज़ला है, आपने ये ट्राई करना है और सब्सक्राइब करके जाना है। बाय।